पप्पी अपना छोटा सा घर में अकेला रहता है। एक दिन उसके घर को तोड़ने के लिए कुछ लोग आते हैं। पप्पी उनसे बहुत विनती करता है, लेकिन वे उसे मार देते हैं। वहीं दूर खड़े पप्पी के अमीर दोस्त उस पर हंसते हैं। पप्पी अपने टूटे हुए घर के सामने बैठकर रोता है। फिर वह एक आदमी के पास जाता है और उससे काम मांगता है। आदमी उसे काम दे देता है। पप्पी को खेत में मोलियां लगाने का काम मिलता है। अगले दिन पप्पी खेत में जाता है। वह ट्रैक्टर से हल चलाकर जमीन को नरम करता है, फिर उसमें खाद मिलाता है और बीज बोता है। इसके बाद वह ट्यूबवेल से खेत में पानी डालता है। पप्पी अपनी मेहनत की कमाई लेकर एक प्यारा सा घर खरीदता है और उसमें रहने लगता है। पप्पी का वही अमीर दोस्त उसका घर देखकर हैरान हो जाता है। अगर आपको पप्पी की मेहनत पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।